आज सुबह सुबह मेरा पार्सल आ जाएगा, मैं कभी सोचा नहीं था। सुबह सुबह जैसे उठा तो बाहर देख रहा हूँ तो पूरा बारिश हो रहा है। तो मैं इधर घूमने के लिए आ गया तो देख रहा हूँ कि पूरे बारिश से भीग गया है। तो मैं चल दिया, पार्सल आया था तो मैं होटल चल दिया, तो पार्सल मिल गया। तो मैं ओपन करूँगा तो इसमें 2 टी-शर्ट था। तो ये गैस करना है आपको क्या है। तो मैं आज बहुत खुश था क्योंकि मेरा आज 50 सब्सक्राइबर हो गया था। ऐसे ही सपोर्ट करोगे तो मेरा 100 सब्सक्राइबर हो जाएगा जल्दी।